एक शहर के कोने में एक डॉग रहता था, वफादार और दिल का साफ। उसी गली में एक कैट भी थी, थोड़ी अकड़ वाली पर दिल से अच्छी। दोनों रोज मिलते थे पर हमेशा झगड़ा होता। डॉग कहता, तुम हमेशा भाग जाती हो। कैट बोलती, तुम बहुत भौंकते हो। एक दिन तेज बारिश हुई। कैट एक पेड़ पर फंस गई, डर के मारे कांप रही थी। डॉग ने देखा, बिना सोचे भौंका नहीं, मदद के लिए भागा। उसने लोगों को बुलाया और कैट को नीचे उतरवाया। कैट की आंखों में आंसू आ गए। कैट बोली, आज समझी, शोर नहीं, दिल बड़ा होता है। डॉग मुस्कुराया,